क्या आप जानते हैं कि काकोरी ट्रेन एक्शन कब हुआ? आपके ऑप्शन हैं ए 9 अगस्त 1925, बी 23 मार्च 1931, सी 26 जनवरी 1930 और डी 15 अगस्त 1920। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए 9 अगस्त 1925। 9 अगस्त साल 1925 में क्रांतिकारियों ने काकोरी ट्रेन एक्शन को अंजाम दिया। इस एक्शन में 4 क्रांतिवीरों को मृत्यु दंड दिया गया। ये क्रांतिवीर थे राजेंद्र नाथ लाहिड़ी, राम प्रसाद बिस्मिल, अशफाक उल्लाह खां और रोशन सिंह।